इलहिस्टमोन सिरप एक एंटी एलर्जिक दवा है जो मुख्य रूप से बच्चों में एलर्जी से संबंधित लक्षणों को कम करने के लिए दी जाती है। इलहिस्टमोन कॉम्पोजिशन: लेवोसिटिरिजिन 2.5 मिलीग्राम, मॉन्टेल्यूकास्ट 4 मिलीग्राम। इलहिस्टमोन सिरप मुख्य उपयोग: सीजन एलर्जी जैसे पराग या धूल से एलर्जी, नाक बहना और छींक आना, खुजली और आंखों में पानी आना, एलर्जिक खांसी, अस्थमा या सांस की तकलीफ, धूल या धुएं से होने वाली एलर्जी। खुराक: